हाँ जी दोस्तों, आज आपका स्वागत है हरजीत सिंह में। आज हम बात करेंगे एक्सट्रीमी कार ड्राइविंग 2 के बारे में। 1 तो मुझे पता है आप सभी ने खेली होगी, और 2 अब नई लॉन्च हुई है। आइए इसको खोल के देखते हैं। गेम हाई ग्राफिक्स की है, बढ़िया गेम लगती है मुझे तो। अगर आपको किसी और गेम के बारे में जानना चाहते हैं तो उसको कमेंट करिए, हम आपको उसके बारे में भी बता देंगे। ये मात्र 75 MB का है। लॉस सैंटोस सिटी भी है। देखिए कितना बढ़िया गेम है। ये तो मैंने बस थोड़ी खेल रखी है, तभी इसकी वजह से आपको ऐसा लग रहा है। देखिए इसमें टनल भी है। मेरी ड्राइविंग थोड़ी अच्छी नहीं है ये, लेकिन इसमें अगर आपकी गाड़ी खराब भी हो जाती है तो आप इस बटन से सही कर सकते हैं। अब हम चलते हैं टनल में। एयरपोर्ट चलेंगे, माउंटेन्स पे चलेंगे। एयरप्लेन आई थिंक बेस्ट आइडिया। इसके लिए मैंने सेटिंग्स बड़ी मज़ेदार गेम है ये। सिर्फ 75 MB की है दोस्तों। आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं आपके एंड्रॉइड फ़ोन में। मुझे तो बड़ा मज़ा आ रहा है। इसमें ड्रिफ्ट भी मार सकते हैं। ये बहुत बढ़िया गेम है। देखिए एयरप्लेन बहुत हाँ जी दोस्तों, हम पहुंच चुके हैं एयरप्लेन में। इसमें बहुत सारी टनल्स हैं। देखिए अब मैं यहाँ पे ड्रिफ्ट का यूज़ करूँगा। फेल हो गई। ये तो शहर की तरफ भाषण आया। देखिए मेरी गाड़ी खराब हो रही है। ये मैकेनिक जैसे दिखने वाले बटन को दबाएंगे, गाड़ी सही हो जाती है। इसमें हमारे पास कैमरा वाला भी है। बहुत मस्त गेम है, ग्राफिक्स भी बढ़िया है। आइए हम एयरपोर्ट के अंदर चलते हैं। कैमरा भी अलग सकता है। तो सामने देख रहे हैं, वहाँ पे एयरप्लेन मोड है। हमने एंट्री कर दी है। देखिए पहली जंप। अगर गाड़ी आपकी पलटेगी, ये जो उल्टे एरो जैसे बटन को है हम उसको दबाएंगे, सीधी हो जाएगी। आइए थोड़ी बहुत जंप करते हैं। हाँ जी दोस्तों, ये जो स्लाइड से हम टकराए हैं, ये वही हमारी स्लाइड है। ये मैकेनिक वाला बटन दबाया, सही हो गई। मैं ऐसे ही आपको गेम की वीडियो करता रहूँगा। आप बस कमेंट कर देना जौन सी गेम आपको चाहिए, मैं उस गेम के बारे में बना दूँगा। ये देखिए, अरे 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 ज़्यादा आगे चली गई। अरे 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 छुप गई। दोस्तों हम पहुँच गए हैं। अरे बढ़िया। चलिए छोड़ते हैं, वो हमारे बस की नहीं है। हम ये वाली करते हैं। इसको मैंने बहुत बार कर चुका हूँ इनको मैं।
एक आगे वो वाली भी है। हम गाड़ी को रिपेयर करेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें, लाइक करें। किसी भी गेम के बारे में अगर आपको वीडियो चाहिए तो हमें बता दें, कमेंट कर दें, हम उस गेम के ऊपर आपकी वीडियो बना देंगे। मेरी गाड़ी एकदम स्लिप हो गई। थैंक्स फॉर वॉचिंग।